अस्सलामुअलैकुम, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे चैनल APPSKIGYAN में। मैं हूं निशा। दोस्तों आज का इस वीडियो में आपको बताऊंगा रिंगटोन। दोस्तों यूज़ कौन नहीं करता, आप भी यूज़ करते हो, मैं भी यूज़ करता हूं। आपका भी पास फ़ोन है या मेरा पास फ़ोन है और सभी का फ़ोन में रिंगटोन सभी लगाते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसा कमाल का रिंगटोन आज तक पहले आपने तो सुना बहुत बार, लेकिन आप यूज़ नहीं कर पाते हो या कभी कभार आपको मिलता नहीं ऐसा कमाल का रिंगटोन बॉलीवुड करके ऐसा कुछ भी आता है। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको ऐसा स्वीट रोमांटिक वगैरह रिंगटोन के बारे में बताऊंगा। एक ही ऐप के अंदर आपको हज़ारों में लाखों में कैटेगरी का रिंगटोन मिल जाए और बिल्कुल आसान से बिल्कुल फ्री से आप अपना रिंगटोन पर सेट कर पाओगे। तो दोस्तों इसके लिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है, जो आप हमारे दोस्तों वीडियो देख रहे हो, वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर और साइड में जो घंटे का बेल आएगा ये आपको ऑल में ज़रूर दबा के रखना। कोई भी हेल्प चाहिए तो एड ए पब्लिक कमेंट आएगा, ज़रूर पूछिए। और एड ए पब्लिक कमेंट आपको नाइस रिंगटोन करके ये कमेंट आपको ज़रूर करना है। कमेंट करने से मुझे दोस्तों मोटिवेट मिले, आप लोगों ने मुझे कमेंट किया नाइस रिंगटोन करके आपको ज़रूर करना है। तो दोस्तों इसके लिए कौन सा ऐप है मैं वीडियो के एंड में बताऊँगा या वीडियो के आखिर में ज़रूर बताऊँगा आपको कहाँ से मिलेगा। तो सबसे पहले किस तरह इस रिंगटोन ऐप को यूज़ करें मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ओपन करने में कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा और जैसे मैं इसे ओपन कर लेने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा रोमांटिक रिंगटोन का। कैसा कमाल का रिंगटोन है मैं आपको सुना के दिखाऊंगा, तो उसके बाद ही बोलूँगा। तो आपको ओपन करने के बाद नीचे में जो रिंगटोन का ऑप्शन होगा रिंगटोन में टैप कर लीजिए और आपको डिस्क्लेमर मांगेगा। ये देखिए ऑल द ऐप डिस्क्लेमर आपको कंटिन्यू कर देना है और अलाउ वगैरह आपको अलाउ कर देने के बाद ये परमिशन वगैरह आपको ओके कर देना है और जो परमिशन है आपको अलाउ कर देना है। और कर देने के बाद दोस्तों एक रिंगटोन आपको इधर प्ले करके सुनाता हूँ। वाह, ये है क्लासिक रिंगटोन लव और ये रोमांटिक फ्लूइड। अरे यार दिल पे लग गया यार, कैसा कमाल का। और सैड रिंगटोन करके आपको देखिए सैड ऊपर में सैड मिल जाएगा और जैसे पियानो वगैरह लव मैसेज फ्लूइड मिल जाएगा। यार दिल पे लग जाता, बहुत ही हज़ारों लाखों में आपको रिंगटोन इधर कैटेगरी में एक एक प्ले नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाए। कोई भी आपको पसंद है जो साइड में थ्री डॉट मिलेगा आपको थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है और जो रिंगटोन वाला ऑप्शन मिलेगा आपको सिंपली रिंगटोन में टैप कर देना है। ये आपके फ़ोन में सेट सक्सेसफुली एड्स आएगा। ये बिल्कुल फ्री ऐप है तो इसलिए ऐड को इधर हम कट कर लेंगे। और ये देखिए सेट सक्सेसफुली पियानो एज योर रिंगटोन ओके कर देना। कर देने के बाद आपको बैक चले जाना और 100% आपके फ़ोन में सेट हो चुका है। और दोस्तों इस ऐप को पाने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बिल्कुल फ्री ऐप है, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाए, ऐप लिंक आप ज़रूर इंस्टॉल कीजिए। और जो प्ले स्टोर में जाइए, सिंपली अपना प्ले स्टोर में जाके आपको सर्च करना है रोमांटिक रिंगटोन। जैसे सर्च करेंगे दोस्तों देख सकते हो कौन सा ऐप में मैं दिखा 1 2 3 नंबर वाला रोमांटिक रिंगटोन ऐप है। दोस्तों देख सकते हो बहुत अच्छा खासा रेटिंग वगैरह है, 3.9 स्टार, 1 मिलियन लोगों ने अभी तक डाउनलोड कर लिया। बहुत ही कमाल का, आप भी यूज़ कीजिए और एंजॉय कीजिए। आई होप दोस्तों वीडियो अच्छी लगी दोस्तों जरूर शेयर करना। तब तक के लिए बाय बाय।